नमस्कार दोस्तों, मैं आज बताऊंगा कि आप कैसे अपने घर पर मोबाइल ख़राब की बैटरी को कैसे ठीक कर सकते हो। तो चलिए वीडियो। तो दोस्तों, ये रही डेड बैटरी, ये ख़राब हो गई है। ये देखिए, मैं इसे ऑन करके दिखा दे रहा हूँ। तो चलिए हम इसे ठीक करते हैं। सबसे पहले हमें इसकी बैटरी निकाल लेनी है। बैटरी निकालने के बाद इसे थोड़ी शॉर्ट करनी पड़ेगी। तो आप कैसे भी तार ले सकते हैं और इसे बैटरी में सटाना है, माइनस और प्लस को एक साथ। चलिए हम इसे शॉर्ट कर लेते हैं। कुछ इस तरह से शॉर्ट करने पे थोड़ी चिंगारी आती है, जिससे आप इसे पता कर सकते हैं कि ये बैटरी बन सकती है। तो यह हमारी शॉर्ट हो गई है। तो चलिए अब हम इसे चार्ज करते हैं। चार्ज करने के लिए हमें इसमें 5 वोल्ट डीसी देना है। तो चलिए इसे 5 वोल्ट डीसी देते हैं। तो ये रहा हमारा चार्जर। तो चलिए इसे हम कनेक्ट इसमें करते हैं। प्लस के प्लस वाले वायर में लगाना है और माइनस को माइनस वाले में। तो चलिए ये देखिए, जिस तरह मैं कर रहा हूँ आप वैसे ही करें, कुछ इस तरह से। और इसे हमें 5 मिनट तक रखना है। तो चलिए 5 मिनट तक रखते हैं। और वीडियो लंबा हो जाएगा, इसीलिए मैं इसे थोड़ी देर तक के लिए स्किप करता हूँ। तो यहाँ 5 मिनट हो गए हैं। तो चलिए अब हम इसे देख लेते हैं कि यह काम कर रही है। और एक बात ध्यान दीजिएगा कि आप इसे डायरेक्ट मोबाइल में ना लगाएं। अगर आपके पास कोई एलईडी बल्ब है तो आप उसे पहले लगा लें, क्योंकि अगर कोई ख़राबी होगी तो आप पहले उसे चेक कर लें। एलईडी बल्ब से कर लेते हैं। तो हम ये देखिए, ये 4 वोल्ट का एलईडी बल्ब है। तो इसे हम चेक कर लेते हैं कि ये जल रहा है या नहीं। चलिए हम देखते हैं इसे चेक करके। तो ये देखिए, ये बैटरी अब काम करने लगी है। अगर आपका लाइट भी अगर इस तरह जल जाता है एलईडी बल्ब, तो आप इसे मोबाइल में लगाने के लिए यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे मोबाइल में भी लगा के देख लेते हैं कि ये काम कर रहा है। चलिए अब हम इसे चेक कर लेते हैं मोबाइल में लगा के। तो ये रहा हमारा मोबाइल। अब हम इसे लगा के अब इसमें चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमारा ऑन हो गया है। थोड़ी देर इसे प्रोसेस लेने में थोड़ी लेट होती है, तो इसे ऑन होने तक इंतज़ार करते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। ये देखिए, ये बैटरी ख़राब हो गई थी, अब ये काम कर रही है। तो चलिए हम इसे चार्ज करके भी दिखा देते हैं कि ये बैटरी काम कर रही है। तो ये देखिए, ये काम करने लगी है। ये बैटरी ख़राब हो गई थी, लेकिन हमने ये बना लिया। तो अगर आपको अच्छा लगा होगा ना, क्योंकि यह वीडियो फेक नहीं है, रियल है, इसमें काफ़ी मेहनत लगता है। तो इसे लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब और बगल में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि उससे हमारे जितने भी नई वीडियो आएगी आपके पास पहुंचते रहेगी। तब तक लिए थैंक्स।